बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपको टोटका बताने जा रही हूँ वो है कि खुश्क खांसी के लिए, अगर आपको खुश्क खांसी का आराम नहीं आ रहा तो ये 3 इंग्रेडिएंट्स आप यूज़ करें तो हमेशा हमेशा के लिए आपकी खुश्क खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। जितनी भी पुरानी खांसी हो ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। खुश्क खांसी के अलावा ये बलगम वाली खांसी के लिए भी मुफीद है, लेकिन सिर्फ ये 3 चीज़ें और हमेशा हमेशा के लिए अपनी पुरानी खांसी से छुटकारा हासिल कर लें। तो उसके लिए हमें चाहिए अदरक। अदरक को आप इस तरह से क्रश करिएगा, क्योंकि हमें अदरक का जूस चाहिए। तो इसके लिए मैंने अदरक को, ये देखिए, आप क्रश कर लिया है। अब हम इसको दबाएंगे। ये फ्रेश अदरक है तो इसको दबाएंगे तो इसके अंदर से बहुत सारा जूस निकलेगा इसका। आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये जो क्रश किया हुआ अदरक है इसको आप प्रेस करेंगे तो इसके अंदर से जूस निकलेगा। अराउंड 1 टीस्पून हमें जिंजर जूस चाहिए। गले की खराश के लिए, खुश्क खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद होता है अदरक। तो ये आप देख सकते हैं हमने इसका जूस निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे 1/2 टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर, 1/2 टीस्पून या फिर 3 पिंचेस काली मिर्चों का पाउडर। ये भी खांसी ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद साबित होता है। और उसके बाद 1 चम्मच पूरा और 1 आधा चम्मच भर के हम इसमें शहद का डालेंगे। आधा चम्मच और हम इसमें शहद डालेंगे। इन 3 चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करें। ये देखिए, पेस्ट तैयार हो चुका है। बहुत ही मुफीद ये पेस्ट है, इसका इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। जितनी भी पुरानी खांसी होगी, गले की खराश होगी, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-ईमान में रखें। अल्लाह हमारा निगहबान। अल्लाह हाफिज़।